तो नमस्ते दोस्त, आज सब कुशल मंगल होंगे। आशा है कि सब खुशी होंगे। और हम आज गश्ती के दौरान एक जंगल में पहुंचे हैं जो कि बहुत पुराना है। इसे इस जगह का नाम चोर पत्थर कहते हैं और इसका नज़रिया देखते हैं किस टाइप से चोर पत्थर। तो गाइस, ये इतना बड़ा पत्थर है, इतना बड़ा, और ये इसे चोर पत्थर कहते हैं। अब इसके अंदर देखो क्या है, बहुत रहस्यमय कहानी। यहाँ पर टाइगर छुपते हैं। ये देखो, हम अभी जा रहे हैं चोर पत्थर के अंदर। ये हमारे गांव से थोड़े से दूर में है। ये घर टाइप से बहुत बड़ा पत्थर है, मकान बन जाता है यहाँ पर। पानी वानी आने का कोई भय नहीं है। ये देखो,